मैं दर्शना राजगोर आज आपको सिखाने वाली हूँ रेनी डे का पिक्चर कैसे ड्रॉ करना है। तो सभी लोग अपनी पेंसिल लेके तैयार हो जाइए मेरे साथ ड्रॉ करने के लिए। तो सबसे पहले आपको फेस बनाना है बॉय का, जैसे मैंने बनाया हुआ है सर्कल बना के, फिर उसमें आईज नोज और ये सब बनाना है। और जैसे मैं एक्शन दिखा रही हूँ, हाथ की एक ऊपर है एक हाथ नीचे है, तो रेनी डे में ऐसे आपको बॉय का पिक्चर बनाना है। जैसे जैसे कर रही हूँ वैसे वैसे आप देख के करते जाओ तो आपको आ जाएगा। सो इजी। पेंसिल से पहले ड्रॉ करके रखा है क्योंकि फिर अभी स्केच पेन से आपको दिखा रही हूँ कैसे करना है ताकि आपको बराबर से दिखे।